यहाँ पर डॉर्मेट्री, 7 जन रह सकते हैं इसके अंदर। ये विंडो है, विंडो से ये व्यू आ रहा है, ये विंडो ग्लास की ओपन कर सकते हैं। ये फैंस दिए हुए इन्होंने, और जैसे ही हम लोग दरवाजे पे आते हैं तो ये व्यू आ रहा है वहाँ पर। क्या बात है। छोटा सा रिसोर्ट है, टेंट भी है, जिसको टेंट में रहना हो टेंट में भी रह सकता है, बट टेंट इतने अच्छे नहीं है, क्लीन नहीं है। वो तो बारिश की वजह से, कल बारिश हुई नहीं, इसकी वजह से थोड़े गंदे हो गए हैं। ये एक रूम है जिससे ये व्यू आ रहा है। हाँ जी, आ गया। ये एक रूम, एसी है, बाहर गैलरी है, और गैलरी से ये व्यू। वाह, क्या नज़ारा है।